ये है दुनिया का सबसे चालाक परिंदा जिसके सामने सारे इंजीनियर्स फेल हो जाते हैं। इस परिंदे का नाम पेंडोलाइन टिट है जो अपने यूनिक घोंसले की वजह से जाना जाता है। ये परिंदा अपना घोंसला इतनी चालाकी से बनाता है कि इसके बच्चों को कोई छू भी नहीं सकता। ये इसलिए क्योंकि ये अपना घोंसला दरख्त के सबसे आखिरी हिस्से पे बनाता है ताकि वहाँ कोई जानवर ना पहुँच पाए। इसके बाद भी अगर वहाँ कोई सांप या शिकारी पहुँच जाए तो भी उसके बच्चों तक नहीं पहुँच पाता, क्योंकि ये अपने घोंसले में दो रास्ते बनाता है, एक बड़ा जो कि फेक होता है और जो मेन रास्ता होता है वो काफी छोटा होता है जिसे ये हमेशा ढक के रखता है, जिस वजह से शिकारी का उसके बच्चों तक पहुंचना इम्पॉसिबल होता है। लेकिन इस परिंदे को ये सब किसने सिखाया? बेशक अल्लाह ने। कमेंट में सुभान अल्लाह जरूर लिखें।